तो हेलो गाइस, तो कैसे आप सब लोग सब कर रहे होंगे गाइस। तो आज के नए वीडियो के साथ तो आज ये बताने वाले हैं जोशिंदा सिरप है जो कि हर्बल है, बिल्कुल आयुर्वेदिक चीज, मतलब जो सिरप है जो कि अपन आय मतलब यूज ले सकते हैं खांसी के अंदर। मतलब किसी की कफ ज्यादा हो रहा हो, नॉर्मली खांसी टाइप की हो, तो अपन आयुर्वेदिक बता रहा हूँ मैं आपको भाई। यूज के हर्बल से बनी हुई, नॉर्मली नॉट कोई साइड इफेक्ट, कोई चीज का कोई नुकसान नहीं है अपने वो शरीर में, बॉडी में कोई नुकसान नहीं कर सकती। आयुर्वेदिक हर्बल से बनी हुई है गाइस यार। इसके सुबह 2 ढक्कन लेना है, शाम को 2 ढक्कन लेना है, इस चीज का सेवन करना है। और बाकी 140 रुपये की मात्र ये सीसी है। और चैनल को मेरा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक यू सो मच।